नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ध्रुव। आप देख रहे हैं स्मार्ट टेक। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इसी की। यह है नोवा एयर ट्रिमर NHT1073। दोस्तों अनबॉक्सिंग में गिव अवे रहते हैं। मैंने बोला था इंट्रोडक्शन में, सभी अनबॉक्सिंग में गिव अवे रहते हैं और टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाई रहते हैं गिव अवे में। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला अनबॉक्सिंग को। दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं इस पैकिंग को। नोवा एयर ट्रिमर, चार्जिंग, USB चार्जिंग, वन टच और ऑन और ऑफ, वॉशेबल, शार्प ब्लेड, वर्ल्ड वाइड 2 ईयर्स गारंटी रहते हैं इस ट्रिमर को। और यहाँ इसका MRP ₹999। इसको आप फ्लिपकार्ट में खरीद सकते हैं 498 रुपीज़ में। और यहाँ हम अनबॉक्सिंग करते हैं इस ट्रिमर को। पैकिंग तो बहुत अच्छा है। जी दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं कुछ थोड़ा बेसिक पेपर वर्क, यूज़र मैनुअल सब में। दोस्तों ये है पैकिंग। यहाँ 2 कंपार्टमेंट है, 2 कंपार्टमेंट। ये है ट्रिमर कैरी करने के लिए बैग, ब्लेड के लिए कैप आप लगाना चाहिए। और ये है USB केबल। ये है ब्लेड वॉश करने के लिए थोड़ा स्मॉल ब्रश। और ये है ऑयल आपका ट्रिमर के लिए। ट्रिमर काफ़ी स्मूथ है और बहुत अच्छा है दोस्तों। ये है आपका ट्रिमर दोस्तों। यह बहुत कमाल है दोस्तों। होने वाला था एक टैप ऑन और ऑफ के लिए। दोस्तों मैं एक टैप दबाता हूँ यहाँ, तो ये तो बहुत स्पीड है जी। तो फिलहाल वीडियो में इतना है दोस्तों। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक करने वाला लाइक करो, डिसलाइक करने वाला डिसलाइक भी करो, शेयर करने वाला शेयर करो और कमेंट भी लिखो और उस चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि मैं हफ्ते में 3-4 दिन ऐसी अनबॉक्सिंग और टेक थोड़ा ऐप रिव्यूज लेके आता रहता हूँ। तो फिलहाल के लिए दोस्तों जय